Start. Yes. Very good morning, boys and girls. Very good morning, boys and girls. Exhaust fan चालू है ना रे? चालू एक बंद है? चालू है ना? चालू रखा आज. बंद कर, बंद कर. Very, very good morning, boys and girls. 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 Josh नहीं है पढ़ने में. Yes, very good morning, boys and girls. Good morning, sir. I welcome you all to attend the session of 12th standard secondary practice. 12th secondary practice में जरा बेटा आवाज धीरे से वरना. जोर जोर से. No comments. No comments. वरना पता चला शेट्टे की जगह से. सांस कहां से ले और एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट्स. मैं कुछ बोला? नो नो. सांस कहां से ले? सांस कहां से लेते? नाक से लेते ना. आगे सलमान भाई बोलते. मैं नहीं बोलता कुछ भी. सलमान भाई बोलते. मैं कुछ भी नहीं बोलता. हाँ थोड़ा सा बेटा संभल क्या आराम से. Acceptance of deposits. Next point we have is acceptance of deposit. What we have next point is acceptance of deposit. It's giri thoda samal gaya Tiwari giri sab thoda samal zara thoda samal ke baitho wahan pe. Acceptance of deposit. What is next point we have is acceptance of deposit. Mujhe lagta hai deposit ke bare mein maine already aap sab logo ko bahut detail mein bata diya. Deposit is like general deposit which is accepted by bank. It can also be accepted by a company. Company में clarity के लिए हमने देखा classification किया था. A private company can accept deposits. A public company which is not an eligible company can accept deposits. A public company which is an eligible public company can accept deposits. Only a public company which is an eligible public company who has net worth of 100 crore or who has a turnover of 500 crore is an eligible public company which can accept deposit from general public that to be extent of 35% of the paid up capital and free reserve. 35% में से 10% it has to collect from its members and 25% balance amount of the total paid up capital and free reserves can be collected from general public. A non-eligible public company and a private company are not allowed to collect deposit from general public. A private company can collect up to 100% of the paid up capital and free reserves in the form of deposit from its members and directors and relatives of directors. But a public company which is not an eligible company which does not meet any of the two conditions can accept deposit up to 25% of the paid up capital and free reserves. Can accept deposit up to paid up capital and free reserves. But it cannot accept deposit from general public. It can accept deposit only from its members and directors. Are we okay and fine? Hamare India mein chakuli kidhar hai? Kidhar ki chakuli hamari? Chakuli. What is this? Main wohi bol raha hu kaise dikh nahi de rahe aise chakuli kahan chuki. छकोली इंडिया में डिपॉजिट कितने टेन्योर के लिए होते हैं? मिनिमम और मैक्सिमम पीरियड. मिनिमम कितना पीरियड? जोर से बोलना. मिनिमम 36 मंथ्स और मैक्सिमम 36. नाम ही मत निकालो बेटा तुम. आज कोई 36 का नाम नहीं निकलेगा. पहले बोल रहा हूं मैं आज. नो 36. और बेटा वास्तविकता सुजी सर क्या है, थोड़े भावना में बह जाते हैं. प्रैक्टिकल नॉलेज थियोरेटिकल में बहुत फर्क रहता. थ्योरी में और प्रैक्टिकलिटी में बहुत फर्क रहता. शेर जितना बूढ़ा हो उतना ताकतवर होता है, इतना याद रखो भाई. शेर जितना बूढ़ा हो उतना ताकतवर होता है. शेर जितना बूढ़ा हो उतना ताकतवर होता है. तो डोंट मिसकंसेप्ट. अनुभव एक चीज होती है, प्रैक्टिकल नॉलेज एक चीज होता है. अनुभव और प्रैक्टिकल नॉलेज जिस शेर के पास है वही ताकतवर है. वो तो चुप क्या है, आते कोई नए ऐसे वैसे आते जाते रहते हैं, चलते रहते हैं. चलो एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट्स क्या. हाँ वो आते जाते रहते हैं, चलते रहते हैं, हवा के झोंके जैसे आते हैं, हवा के झोंके की जैसे जाते हैं. लेकिन बूढ़ा शेर जो है स्टेबल रहता है, एकदम फोकस, ऐसा फोकस रहता है उसका हमेशा बूढ़े शेर का. एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट. वे टॉकिंग अबाउट एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट्स. दीदी बोलो ना. ओ किसने बोला? देखो खा मेरी कसम. नको रे नको. 221 साल जीना नको. तू लगे खा भी देंगी तुम्हारी कसम. नको नको. सॉरी गाबड़े छबड़ो गए मेरे वहां.
Deposit in India can be accepted for minimum period of 6 months and maximum period of 36 months. Minimum period of 6 months and maximum period of 36 months. हमारे मिनिमम 6 मंथ और मैक्सिमम 36 मंथ के लिए डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकते हैं। इससे हमें क्या समझ में आता है कि डिपॉजिट ये किस तरह का सोर्स ऑफ फाइनेंस है? इज इट अ लॉन्ग टर्म सोर्स ऑफ फाइनेंस? नो, इट इज अ मीडियम टर्म और शॉर्ट टर्म सोर्स ऑफ फाइनेंस। इट इज अ मीडियम टर्म और शॉर्ट टर्म सोर्स ऑफ फाइनेंस। हाँ या ना? हाँ या ना? जो डिपॉजिट हम एक्सेप्ट करते हैं, कंपनी जो डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है उसके बदले में जो रिसीट देता है उसे हम कहते हैं डिपॉजिट रिसीट। डिपॉजिट रिसीट में क्या होता है, जो व्यक्ति जिसने डिपॉजिट किया है उसका नाम होगा, प्लस उसने कितना अमाउंट जमा किया वो दिया होगा, उसने कितने टेन्योर के लिए किया वो दिया गया होगा, और उसके ऊपर इंटरेस्ट क्या है ये सारी चीजें उसके ऊपर दी गई होगी। कंपनी का कॉमन सील रहेगा, दो लोगों का उसके ऊपर साइन रहेगा, और अलोंग विद द सेक्रेटरी का साइन अलोंग विद द कॉमन सील। यस और नो, प्लीज पे अटेंशन, इधर ध्यान दो। राइट, एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट। पब्लिक डिपॉजिट इज एन इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स ऑफ द कंपनी। अब 6 महीने से 36 मंथ आई हैव टू बाय अ प्लांट एंड मशीनरी हुज वैल्यू इज लेट्स से 1 crore रुपीज, एंड दैट 1 crore ऑफ कैपिटल इज माई फिक्स्ड कैपिटल और फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट। नॉर्मली फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए होगा या लॉन्ग टर्म के लिए होगा? लॉन्ग टर्म। लेट्स फॉर एग्जाम्पल कंसिडर द लाइफ ऑफ द मशीनरी इज 10 years, बट ऑब्वियसली इफ द लाइफ ऑफ द मशीनरी इज 10 years, ये फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट मेरा कितने साल के लिए होगा? कितने साल के लिए होगा? 10 years। मैक्सिमम डिपॉजिट कितने साल के लिए ले सकता हूँ मैं? 3 साल। और मुझे चाहिए कितने साल के लिए पैसे? 10 years। कैन देर बी एनी मैचिंग? अगर मैं डिपॉजिट एक्सेप्ट करके 1 crore की मशीन खरीद लेता हूं, 3 साल के बाद रिपेमेंट के लिए मेरे पास पैसा होगा क्या? तो यहां पे मेरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट बिगड़ जाएगा। कॉर्पोरेट फाइनेंस डील्स विद फाइनेंसिंग डिसीजन एंड इन्वेस्टमेंट डिसीजन। माय फाइनेंसिंग डिसीजन इज प्रोक्योरिंग फाइनेंस फ्रॉम डिपॉजिट विच इज मैक्सिमम फॉर पीरियड ऑफ 3 years, एंड माय इन्वेस्टमेंट डिसीजन आई एम इन्वेस्टिंग दैट 1 crore रुपीज विच इज टू बी रेज फॉर 3 years इन अ पर्टिकुलर फिक्स्ड एसेट विच इज टू बी यूटिलाइज फॉर 10 years। मैं पैसा कॉर्पोरेट फाइनेंस क्या दो है, देखो यहाँ पे एग्जांपल दे रहा हूँ फिर से। कॉर्पोरेट फाइनेंस में क्या है? फाइनेंसिंग डिसीजन और इन्वेस्टमेंट डिसीजन। फाइनेंसिंग डिसीजन में मैंने क्या डिसीजन लिया है? डिपॉजिट से 3 साल के लिए पैसा रेस करूंगा, डिपॉजिट से मैं 3 साल के लिए पैसा रेस करूंगा। और इन्वेस्टमेंट डिसीजन में मैं क्या डिसीजन ले रहा हूँ कि इसे प्लांट एंड मशीनरी में 10 years के लिए इन्वेस्ट करूंगा। वॉट इज गोइंग रॉन्ग? बोथ, माई फाइनेंसिंग डिसीजन इज गोइंग रॉन्ग, my investment decision is also going wrong because there is no proper matching, as deposit is a medium term or short term source of finance. Do you think short term or medium term source of finance? Right, short term or medium term source of finance. Right, now in this particular case, being a finance manager of a company, do you think my corporate finance is going right or is it going absolutely wrong? It's going absolutely wrong because my financing decision is of a short term or a medium term source. Or medium term source, in this particular example we are considering 3 years of deposit. I am raising finance or financing decision of a deposit which is for a period of 3 years, and I am making an investment decision which is for a period of 10 years. Do you think there is a proper balance? There is a perfect imbalance. Kyunki 3 saal ke baad jab paise depositor ko lautane honge, kya company ke paas paisa rahega? Kya company ke paas paisa rahega kya bhai? Company ke paas paisa nahi rahega, kyunki ye asset 10 saal ke liye istemal karna hai hame. तो फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए क्या डिपॉजिट हम इस्तेमाल कर सकते हैं? नो वेयर इन एनी केस फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए हम डिपॉजिट का इस्तेमाल कतई नहीं कर सकते। ओनली वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को मीट करने के लिए डिपॉजिट की हम प्रोक्योरमेंट फाइनेंसिंग डिसीजन में कर सकते हैं। समझ में आ रहा है? फंडामेंटल समझ में आ रहा है? इंटरेस्ट आ रहा है? बिजनेस क्या कहता है फाइनेंस को? तुम दिल की धड़कन में रहते हो, दिल की धड़कने चलनी चाहिए। दिल की धड़कने कब चलेगी? जब आपका कॉर्पोरेट फाइनेंस सही है। कॉर्पोरेट फाइनेंस सही होने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? फाइनेंसिंग डिसीजन और इन्वेस्टमेंट डिसीजन में एक पैरेलिटी या फिर एक पेयरिंग लगानी पड़ेगी। मैच द कॉलम, जोड़े अलावा, जोड़े बनाने वाले हम कौन होते? जोड़े बनाने वाले तो ऊपर वाला होता है, फिर भी लोग बनाते रहते हैं जोड़े, राइट? चलो कौन सी जोड़ी कितनी टिकेंगे देखेंगे अभी, बात का बात। चलो अब यहां पर क्या है, प्रॉपर पेयरिंग मैच द कॉलम ठीक तरह से होना चाहिए। अगर मैच द कॉलम ठीक से नहीं हुआ तो आंसर गलत आता है। अब यहाँ पे मैच द कॉलम में हमने डिपॉजिट वी हैव टेकन फॉर पीरियड ऑफ 3 years एंड फिक्स डिपॉजिट सॉरी फिक्स एसेट इट इज फॉर पीरियड ऑफ 10 years। डू यू थिंक देर इज प्रॉपर मैचिंग? ये जोड़ी टिकेगी क्या? नहीं टिकेगी। ये जोड़ी टिकेगी क्या? नहीं टिकेगी। क्यों नहीं टिकेगी? यहाँ पे पेयरिंग ठीक तरह से नहीं है, यहाँ पे पेयरिंग जो है ठीक तरह से नहीं है। दो एक जैसे अगर पेयरिंग हो तो हो जाती है पेयरिंग, कोई बात नहीं, ठीक है? तो ज्यादा ही तुम मतलब समझ रहे हैं सब लोग, मेरे तो ऐसे ऐसे देख रहे हो, बहुत तुम्हारे ख्याल है पुलाव, समझ रहे मेरे को। लेकिन ठीक बात है, दो सेम तरह के पेयर हो तो ए और बी इक्वल हो तो फिर कोई बात नहीं। कंपनीज रिसीव फिक्स डिपॉजिट फ्रॉम पब्लिक फॉर अ पीरियड ऑफ रेंजिंग 6 months to 36 months।
Such deposits are called as public deposits. Such deposits are called as public deposits. Under this method, general public is invited. Under this method, general public is invited to deposit their savings with the company for a varied period. Under this method, general public is invited to deposit their savings in the company for a varied period. The varied period can be between 6 months to 36 months. Interest is paid by the company on such deposits. But obviously, it is also one of the sources of borrowed capital. What is the reward paid to borrowed capital? It is interest, right? The company issues deposit receipts to the depositor. The terms of the deposits are mentioned in the deposit. Terms yane, kon hai vyakti, rakam kitni hai, time kitna hai, batch kitna hai. Ye sare terms of deposit kiske upar mention honge? Deposit receipt ke upar. Deposit receipt is an acknowledgement of debt by the company in case of debentures. What is the acknowledgement of debt to the debenture holder? Debenture certificate. In the same manner, acknowledgement of debt to the depositor by the company is given by deposit receipt. Are you getting my point? Deposit receipt is an acknowledgement of debt by the company to the depositor. Debenture certificate is an acknowledgement of debt. Is an acknowledgement of debt towards the debenture holders by the company. Deposits are either secured or unsecured loans offered to the company. Abhi dekho, हमारे इंडिया में डिपॉजिट सिक्योर्ड भी हो सकते हैं, अनसिक्योर्ड भी हो सकते हैं सर. लेकिन डिबेंचर्स तो बोरोड कैपिटल था, वहां तो सिक्योर्ड थे. अब यहाँ पे डिपॉजिट्स है या अनसिक्योर्ड भी हो सकते हैं, और मोस्टली अनसिक्योर्ड डिपॉजिट्स ज्यादा चलते हैं. क्या मुझे कोई वजह बता सकता है? कैन एनीबडी थिंक ऑफ द लॉजिक व्हाई डिपॉजिट्स कैन बी अनसिक्योर्ड एंड एक्सेप्टेड? अनसिक्योर्ड डिपॉजिट, अनसिक्योर्ड डिपॉजिट हो तो भी एक्सेप्ट कर लेगा क्यों? क्या लगता है, व्हाट कुड बी द लॉजिक? ना लॉजिक ऑफ अनसिक्योर्ड डिपॉजिट्स, थिंक, आपका दिमाग दौड़ना चाहिए. नीड ऑफ मनी, नो, नहीं जाऊंगा. थिंक थिंक, सोचो सोचो, लॉजिक सोचो, दिमाग दौड़ा, घोड़े की जैसे दौड़ना चाहिए दिमाग. यू हैव टू मूव इन टू उस कंसेप्ट के गहराई में डूबना चाहिए. गो इन टू डेप्थ, थिंक, सोचो, थोड़ा दिमाग पे जोर लगाओ. क्या ऐसी वजह हो सकती है जो अनसिक्योर्ड डिपॉजिट भी एक्सेप्ट कर लेते हैं और डिपॉजिटर अनसिक्योर्ड डिपॉजिट भी डिपॉजिट कर देगा? शॉर्ट टर्म पीरियड. टाइम पीरियड कितना है डिबेंचर के? जैसे 5 साल 10 साल रुकना है क्या अपने को? कितना रुकना है मैक्सिमम? 6 महीने से 36 मंथ. आपको डिपॉजिट 6 महीने के लिए, उसको क्या तो सिक्योरिटी देंगे? 6 महीने में काम होते होते 6 महीने ऐसे निकल जाते हैं. हमने बैच शुरू की जून में, जून का जुलाई हो गया, जुलाई का अगस्त में आ गए. कहां वक्त जा रहा समझ में आ रहा है? तो 6 महीने के लिए कौन इतना सिक्योरिटी देखेगा? नॉर्मली शॉर्ट पीरियड के लिए या मीडियम टर्म, यानी 3 साल से वक्त, 6 से 3 साल के लिए डिपॉजिट ले रहे हैं. तो जब टेन्योर इतना कम है तो इतने थोड़े वक्त के लिए डिपॉजिटर रिस्क ले लेता है. डिपॉजिटर जो है वो रिस्क ले लेता है. डिबेंचर्स नॉर्मली रिस्क करेंगे तो 5 साल 10 साल 15 साल ऐसे होते हैं. इतने लंबे पीरियड की कोई रिस्क नहीं लेता. 1-2 साल कोई बोलो कोई भी रिस्क ले लेगा. इसीलिए अनसिक्योर्ड डिपॉजिट चलते हैं. कॉमन लॉजिक समझ में आ रहा है क्या? लॉजिक समझ में आ रहा है क्या? चलो नेक्स्ट मीनिंग. एज पर सेक्शन 2 ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013, सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 डिफाइंस द वर्ड डिपॉजिट. As per section 2, subsection 31 of the Companies Act 2013, deposit includes, what does deposit include? Any receipt of money, underline, any receipt of money, receipt of money ko underline karo. Any receipts of money by way of deposit or loan or any other form. Receipt of loan in the form of deposits. Receipts of money in the form of loan, receipts of money in the form of deposits, receipts of money in the form of loan, or receipt of money in any other form. बस हमने ये दिए तुम्हारे पास रख लो. उस form में भी अगर दिए तो that will also be considered as deposits. पैसे किसने अपने पास जमा रखे, भले उसने बोला नहीं ये loan है ये deposit है, कुछ नहीं बोला, बस पैसे रखे, that will also be considered as deposit. Let's say हमारी private company है. हमारे private company में ये माटरा और ये खुबसे, sorry, कापसे जो है, दोनों भी जो है खुबसी की बोधे आती है. ए सकुनिया कुटा है रे, व्हाट इज दिस यार, ब्रिंग हिम यार, डोंट डू दिस, इसे तेरी शादी रुका दूंगा मैं, फिर तेरे को घर जगह भी बनना है, तेरे मुश्किल है, नामुमकिन है. किसका? खुबसे का. ओ ठीक, आई मिस यू. वाह अच्छा, तो भाई ये माटरा है, ये खुबसे, सॉरी कापसे है, ये माटरा है और कापसे, ये दोनों है, ये दोनों कंपनी के डायरेक्टर है. ये दोनों भी मेरे कंपनी के डायरेक्टर, दे बोथ आर द डायरेक्टर्स ऑफ माई कंपनी. अब इन दोनों ने मेरे कंपनी में 1-1 लाख रुपए दिए. ना इसका डिपॉजिट बोलकर इसका डिपॉजिट रिसीट लिया, ना इसे डिपॉजिट बोलकर इसके बदले में डिपॉजिट रिसीट लिया, ना इसे बोला कि ये लोन है, बस ये रखो बोले सर आपके पास पैसे बैंक अकाउंट में, कंपनी के बैंक अकाउंट में 1 लाख रुपए जमा कर दिया. ना उसे डिपॉजिट बोलकर बोला और ना उसे लोन बोलकर बोला.
लेकिन इनके पैसे मेरे पास जमा है. इट इज नॉट इन द फॉर्म ऑफ डिपॉजिट, इट इज नॉट इन द फॉर्म ऑफ लोन. स्टिल इफ एनी मनी इज रिसीव्ड फ्रॉम एनी पर्सन विदाउट एनी रीजन, दैट विल ऑल्सो बी कंसिडर्ड एज डिपॉजिट. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो ये एक एक लाख रुपए जो दोनों से आए, इसको भी हम क्या अज्यूम करेंगे? डिपॉजिट. पर डिपॉजिट बदल डिपॉजिट है, जिसके बदले डिपॉजिट इश्यू किया, दैट इज ऑल्सो डिपॉजिट. इन दोनों ने एक एक लाख रुपए ये लोन बोल के थोड़े टाइम के लिए तुम्हारे पास रखो बोला, एक एक लाख रुपए, दैट इज ऑल्सो डिपॉजिट. और इन्होंने कुछ भी नहीं बोला, बस खाली एक लाख रुपए मेरे अकाउंट में जमा कर दिए, कुछ बोले नहीं. साल भर भी हो गया, कुछ बोले नहीं, दैट विल ऑल्सो बी कंसिडर्ड एज डिपॉजिट. राइट? बाय अ कंपनी बट डज नॉट इंक्लूड सच कैटेगरीज ऑफ अमाउंट एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड इन कंसल्टेशन विद द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कुछ स्पेसिफिक आइटम्स को जो है डिपॉजिट के इस डेफिनेशन से, परिभाषा से बाहर रखती है. राइट? विद इन द बाउंड्रीज ऑफ द डेफिनेशन ऑफ डिपॉजिट. हमारा डिपॉजिट समझ लो ये सर्कल है, डिपॉजिट हमारा सर्कल है. तो डिपॉजिट के सर्कल में क्या आता है? एनी मनी रिसीव्ड इन द फॉर्म ऑफ डिपॉजिट, इन द फॉर्म ऑफ लोन और इन एनी अदर फॉर्म. लेकिन इसके बाहर की जो जगह है, एक सेकंड, इसकी बाहर की, ये सर्कल के बाहर की जो जगह है, लेट से अब सब्सिडी, एक समझने की कोशिश को, सब्सिडी. मैंने वेयरहाउस बनाया, वेयरहाउस के ऊपर 20% सब्सिडी थी. वेयरहाउस के ऊपर कितनी सब्सिडी थी? 20%. एक करोड़ के वेयरहाउस की कंस्ट्रक्शन के ऊपर 20% सब्सिडी के साथ सब्सिडी कितना आना चाहिए मुझे? 20 लाख. Now I have received 20 lakh rupees in the form of subsidy. Is 20 lakh my money receipt? Company का money receipt हुआ ना? 1 crore रुपए का warehouse का लागत है. कितना है? 1 crore. इसके ऊपर subsidy कितनी मिली मुझे? 20%. यानी कितनी हुई वो? 20 lakh. Capital subsidy है, इसका मतलब government ये 20 lakh रुपए मुझे देगी. जब company मुझे पैसा pay करेगा तो ये मेरा क्या होगा बेटा? Money receipt. क्या बोला है? मनी रिसीव. अब एनी अदर फॉर्म में तो सब्सिडी भी आ सकता है ना. एनी अदर फॉर्म मतलब सब्सिडी भी आ सकता है. मनी रिसीव एनी अदर फॉर्म में सब्सिडी भी आ सकता है, नहीं आ सकता है? आया ना, सब्सिडी आ सकता है ना, बिकॉज सब्सिडी इज ऑल्सो मनी रिसीव. तो फिर हम क्यों ना मनी रिसीव सब्सिडी को एक डिपॉजिट बोलकर कंसिडर करें? आई कैन ऑल्सो कंसिडर डिपॉजिट एज सब्सिडी एज अ डिपॉजिट. आई कैन ऑल्सो कंसिडर सब्सिडी एज माई डिपॉजिट. यस, बिकॉज द डेफिनेशन ऑफ डिपॉजिट सेज एनी मनी रिसीव. Received in the form of deposits, received in the form of loan or any other form. वहां पे specifically बोला है क्या ये form, वो form, ये form, ऐसा नहीं. जब subsidy मुझे 20 लाख रुपए मिली है, do you think it's a money receipt? First, does everyone agree it's a money receipt? Yes, it's a money receipt. And if not specifically mentioned, this money receipt has to be considered as deposits. This money receipt of subsidy has to be considered as deposit. अगर RBI ने कुछ specific चीजों के बारे में स्पेसिफिकली नहीं बताया तो ये सब्सिडी क्या कंसिडर किया जाएगा? डिपॉजिट्स. लेकिन सब्सिडी को हम डिपॉजिट कंसिडर इसलिए नहीं करते क्योंकि आरबीआई ने अपने गाइडलाइंस में कुछ मनी रिसीट्स को डिपॉजिट्स के डेफिनेशन के दायरे से बाहर रख दिया जिसमें सब्सिडी आता है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? व्हेन आरबीआई हैज स्पेसिफिकली केप्ट सब्सिडीज आउट ऑफ द दायरा, आउट ऑफ द पेरिफेरी, आउट ऑफ द कंपाउंड, आउट ऑफ द बाउंड्रीज ऑफ द डेफिनेशन ऑफ द वर्ड डिपॉजिट्स, कैन वी इंक्लूड सेम इन द डेफिनेशन ऑफ एनी अदर फॉर्म? नो. राइट? सो ऐसे कौन सी चीजें हैं वो यहां पर देखेंगे. द अबो एक्सप्रेशन एज फर्दर एलोबरेटेड बाय रूल 21C ऑफ द कंपनीज रूल्स 2014, दिस रूल प्रोवाइड्स दैट डिपॉजिट मीन्स एनी रिसीट ऑफ मनी इन द फॉर्म ऑफ डिपॉजिट और लोन बाय द कंपनी. हाउएवर, डिपॉजिट डज नॉट इंक्लूड द फॉलोइंग. द अमाउंट रिसीव्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट. एनी अमाउंट रिसीव्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट. नाउ subsidy is given by the central government. Is it any amount? Is it amount received by the central government? Yes. Now any amount received from the government is my receipt. It's a money receipt. But yahan pe clarification companies rule 2014 mein kya diya gaya hai? Any amount received from the state government or central government should not be considered as deposits. Jab government se, agar state government se kuch contribution aaya hai subsidy ka, central government se kuch aaya hai, jab kabhi bhi state ya central government apne ko koi paisa deti hai hamare company mein aur unka paisa hamare paas jama hoga, that is a money receipt. But that money receipt is kept out of the periphery or boundaries of the definition of word deposits. Second, एनी अमाउंट रिसीव्ड एज लोन फ्रॉम अ बैंकिंग कंपनी, क्योंकि वो लोन अलग हो जाता है फिर, जो हमारी अगली हेडिंग है, टर्म लोन फ्रॉम बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. कोई अगर बैंक पैसा दे रही है, कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन अगर पैसा दे रहा है तो वो लोन के कैटेगरी में जाता है, डिपॉजिट के कैटेगरी में नहीं जाता. डिपॉजिट के कैटेगरी में कौन आएगा फिर? जब हम किसी इंडिविजुअल से, जब हम किसी
आर्टिफिशियल एंटिटी क्रिएटेड बाय लॉ से, जैसे अभी कोई कंपनी है, कोई कंपनी से पैसा ले रहे तो उसे हम डिपॉजिट कहेंगे, लेकिन अगर कोई बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो अगर पैसा दे रहा तो उसे हम डिपॉजिट नहीं कहते, उसे हम लोन कहते हैं। जस्ट स्पेसिफिकली व्हाट इज बैंक, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन विच एंगेज इन द एक्टिविटीज ऑफ एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स एंड ग्रांटिंग लोन। जब कोई बैंक अपने को पैसा देती है तो हम उसे डिपॉजिट नहीं करते। जब बैंक लोन देती है क्या हमारे पास मनी रिसीट होता है? यस। सो कैन आई इंक्लूड दिस इन एनी अदर फॉर्म? यस। लेकिन यहाँ पे दायरा बना दिया, दायरे में क्लियर बोल दिया कि अगर तुम्हारे पास मनी रिसीट है और ये मनी रिसीट आपको बैंक की तरफ से, तो इसको इस डेफिनेशन के दायरे से बाहर रखो। दिस विल नॉट बी कंसिडर्ड इन द टर्म एंड डेफिनेशन ऑफ डिपॉजिट। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? नेक्स्ट पॉइंट, एनी अमाउंट रिसीव फ्रॉम अ फॉरेन गवर्नमेंट और इंटरनेशनल बैंक्स। लेट फॉर एग्जाम्पल से आई हैव, माई कंपनी हैज रिसीव्ड 1 करोड़ रुपीज फ्रॉम IMF, दैट इज इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड। इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड IMF से मेरे कंपनी को 1 करोड़ रुपए आए। इज इट अ मनी रिसीट? यस। शुड इट बी कंसिडर्ड एज डिपॉजिट? यस। बट इफ एनी फॉरेन गवर्नमेंट, लेट्स से जापान गवर्नमेंट हैज पेड मी 1 करोड़ और IMF हैज पेड मी 1 करोड़, एनी फॉरेन इंस्टीट्यूशन, फॉरेन बैंक और फॉरेन गवर्नमेंट, इफ दे पे द मनी एंड देर इज अ रिसीट इन द कंपनी फ्रॉम फॉरेन गवर्नमेंट, लेट्स से आई हैव रिसीव्ड 1 करोड़ फ्रॉम जापान गवर्नमेंट, आई हैव रिसीव्ड 1 करोड़ फ्रॉम IMF, दीज काइंड ऑफ मनी रिसीट्स आर ऑल्सो केप्ट आउट ऑफ द दायरा ऑफ द डेफिनेशन डिपॉजिट्स। वो मनी रिसीट है लेकिन वो डेफिनेशन के सर्कल में है क्या? नहीं, डेफिनेशन के सर्कल के बाहर है। नेक्स्ट, एनी अमाउंट रिसीव्ड बाय द कंपनी फ्रॉम एनी अदर कंपनी, यानी कंपनी से भी लिया हुआ जो डिपॉजिट है वो भी इसके दायरे से, यानी सिंपल अगर भाषा में समझना है, डिपॉजिट वही होता है जब पैसा डिपॉजिट या लोन और एनी अदर फॉर्म किसी इंडिविजुअल से मिलता है। इंडिविजुअल अगर पैसा जमा करेगा इन द फॉर्म ऑफ लोन, इन द फॉर्म ऑफ डिपॉजिट और एनी अदर फॉर्म, ये दोनों इंडिविजुअल है ना भाई? हाँ, दोनों चिमटी लो, एक दूसरे को चिमटी लेना, एक बार चिमटी लेना, खुद से को जोर से ले, जोर से ले रहे लेना, जोर से ले। वाह, ऐसे कौन चिमटी लेता है? कुछ एहसास हो रहा है? दर्द हो रहा है? दर्द ये नहीं, ये इसका भी नहीं, फिर ये भी डेफिनेशन के बाहर है, ये भी ये इरेशनल कंज्यूमर है, इरेशनल कंज्यूमर। हर भे पान चढ़ गएंगे। When a company deposits or lends some money, whenever a company A, let's say company A limited lends some money to B limited, is there money receipt? Yes. But whenever one company receives money from the other company, such kind of money receipts are also kept from away from the definition and periphery of the word deposits. Any amount raised by issuing a commercial paper, company अपना कोई commercial paper बनाती है और उस commercial paper को raise कर sell कर company पैसे लेती है। Let's say there is a commercial paper. कमर्शियल पेपर अगर कंपनी के कंटेक्स्ट में बात करो, इट इज बॉन्ड। बॉन्ड एक ऐसा कमर्शियल पेपर है जिसे बेचकर कंपनी पैसे रेज करती है, जो नेक्स्ट हेडिंग है। कंपनी ने बॉन्ड इशू किए 10 लाख रुपए के, 10 लाख रुपए का बॉन्ड इशिता जी को दे दिया, इशिता जी ने 10 लाख रुपए लेंड कर दिए। नाउ इज देयर मनी रिसीट? इज देयर मनी रिसीट? यस। बट दिस मनी रिसीट इज इन द फॉर्म ऑफ बॉन्ड, इट इज नॉट इन द फॉर्म ऑफ डिपॉजिट्स। सो व्हेनेवर कंपनी इज इशूइंग अ कमर्शियल पेपर और उस कमर्शियल पेपर के बदले में अगर कंपनी को मनी रिसीट होता है तो वो भी डेफिनेशन के दायरे के बाहर है, राइट? नेक्स्ट, एनी अमाउंट रेज्ड बाय इश्यू ऑफ बॉन्ड्स, कमर्शियल पेपर या बॉन्ड्स, वन एंड द सेम। बॉन्ड्स के अलावा और भी कमर्शियल पेपर होते हैं। बॉन्ड्स कमर्शियल पेपर इश्यू कर जब कंपनी पैसा रेज करती है, पैसा या मनी रिसीट होता है कंपनी के पास, ये सारी चीजें जो डेफिनेशन के फेरी-फेरी से बाहर है। एनी अमाउंट रिसीव्ड इन ट्रस्ट, एनी अमाउंट रिसीव्ड इन ट्रस्ट का मतलब क्या होगा? यहां पर कोई रकम किसी ने आपके पास सिर्फ एक वक्त के लिए रखी है कि भाई, जैसे अभी बहुत बार होता है कि हम कहीं गांव जा रहे हैं, हमारे घर पे कोई नहीं, घर पे ताला है, तो हम क्या करें, पड़ोसी में जो व्यक्ति रहता है उसको बोलते हैं भाई हमारी थोड़ी रकम है, थोड़ी महंगी महंगी चीज़ें हैं, 2-3 दिन के लिए हम गाँव जा रहे हैं, घर में कोई रखने वाला नहीं है, मालूम पड़ा है कि शिट्टे जगह जगह घूम रहा है, तो प्लीज़ थोड़ा सा ये जो रकम है तुम्हारे घर में 2-3 दिन के लिए सेफ रहेगा, 2-3 दिन के लिए आपके घर में रखो। तब ये जो पैसा पड़ोसी के घर में आपने रखा है, दैट ही हैज रिसीव्ड इन द फॉर्म ऑफ ट्रस्ट, राइट? बीइंग अ ट्रस्ट, आपने उनके पास वो पैसा दिया, तो वो डिपॉजिट हुआ क्या? नहीं। तो जब कोई कंपनी के पास टेम्परेरी वर्क के लिए कोई पैसा ऐसे ट्रस्ट बतौर रख के जा रहा है, वो बोला जब मैं वापस आ जाऊंगा मैं लेके जाऊंगा, तो जब मुझे लगेगा मैं वापस कंपनी से ले लूंगा, तो क्या हम इसे डिपॉजिट कह सकते हैं क्या? नहीं। इन दोनों ने पैसे दिए, मेरे कंपनी में कहा कि सर अभी हमको पैसे की जरूरत नहीं है, लेकिन अभी पैसा हमारे पास कहाँ रखे, कैश है, तो एक काम करो आपके बैंक अकाउंट में जमा करो, जब हमको जरूरत होगी 1-2 हफ्ते के बाद जब हम वापस आएंगे तो वापस हमें पैसा दे देना,
Now that whatever money of 1 lakh rupees I have received from them in the form of cash we deposited into bank account is money received in the form of trust. It is not a deposit. So, bhalai money receipt hai, lekin ye 6-7 din ka wapas leke jayenge. They have given me the amount in the form of trust. So, jab paisa trust batoor aapko milta hai company ko, that is also not considered in the definition of deposit. Any amount received by way of subscription to any shares or debentures. Jab shares subscribe kiye jate hain, to share application money hume receive hota hai. We receive the money on the shares which are subscribed, right? Company ne 10,000 shares beche 10 rupay ke, to wo hisab se 1 lakh rupay ka paisa company ko share अलॉट करके आएगा. शेयर अलॉटमेंट करके कंपनी को कितना पैसा आएगा? 1 लाख रुपए. कितना पैसा आएगा भाई साहब? 1 लाख रुपए. हाउ मच विल बी द अमाउंट विच विल बी रिसीव्ड बाय द कंपनी? 1 लाख रुपीज. नाउ व्हाट इज दिस 1 लाख? व्हाट इज दिस 1 लाख? 1 लाख इज अ मनी रिसीट, बट दिस मनी रिसीट इज अगेंस्ट इश्यू ऑफ सिक्योरिटीज. इज इट अगेंस्ट एनी डिपॉजिट्स और समथिंग? नो. फॉर विच विल बी इश्यूइंग शेयर सर्टिफिकेट और डिबेंचर सर्टिफिकेट. सो दिस इज ऑल्सो केप्ट outside the periphery of the definition of the word deposits. So, ye 8 item ko chhodkar, if money is received in any other form, that is also considered as deposits if it is reduced from a individual. Are you getting my point? Are you getting my point? Terms and conditions of acceptance of deposits are discussed in detail in chapter number 5. Yahan tak sabko samajh mein hai? डिपॉजिट कौन कर सकता है, किस तरह की कंपनीज कर सकती है, उनकी सीलिंग लिमिट क्या है, डिपॉजिट का मिनिमम मैक्सिमम टेनर क्या है, डिपॉजिट में डेफिनेशन क्या है, कौन डेफिनेशन के दायरे में है, कौन डेफिनेशन के दायरे के बाहर है. यहां तक सब समझ में आया क्या? यहां तक समझ में आया? बाकी इसका फंडामेंटल लर्निंग हम डिपॉजिट वाले चैप्टर में देखेंगे. अभी ओके एंड फाइन? अभी ओके एंड फाइन? चलिए नेक्स्ट पॉइंट. बॉन्ड इज नॉट जेम्स बॉन्ड. हाँ, डिपॉजिट कैसे आएगा? डिपॉजिट कैसे आएगा? हाँ, डोनेशंस आएगा. इट इज नॉट डिपॉजिट, इट इज अ डोनेशन. व्हेन यू गिव मनी टू अ चैरिटी ऑर्गेनाइज फॉर चैरिटी पर्पस, इट इज अ डोनेशन, इट्स नॉट अ डिपॉजिट. डोनेशन लौटाना पड़ता है क्या? यहाँ पे रिपेमेंट है क्या? बेसिक डिपॉजिट आया तो वापस देना पड़ता है. डोनेशन वापस देते हैं अपन. एनी अदर डाउट? एनी अदर डाउट? एनी अदर डाउट? आई एम बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड, 0071. हट बे, मूड खराब मत कर कहीं भी. हु इज द रिसेंट जेम्स बॉन्ड? लेटेस्ट वाला जेम्स बॉन्ड कौन है? कटप्पा? वट्टमवार? ए नहीं, हट. हाँ, 007. कितने लोगों ने जेम्स बॉन्ड की सीरीज देखी है? जेम्स बॉन्ड का एक खत्म भी कोई देखा होगा? अरे अरे अरे, कितने देखे? 4-5 देखे पार्ट. और कोई देखा है क्या जेम्स बॉन्ड? क्या तो तुम देखते यार, जो जो जनरल नॉलेज ही नहीं तुम्हारा पिक्चरों के मामले. अच्छा, किसी को मालूम है रिसेंट जेम्स बॉन्ड कौन है अभी? हु इज द रिसेंट अपडेटेड लेटेस्ट जेम्स बॉन्ड? डैनियल क्रेग. डैनियल क्रेग इज द रिसेंट जेम्स बॉन्ड, हु इज प्लेइंग द कैरेक्टर ऑफ जेम्स बॉन्ड इन द रिसेंट सीरीज. स्काईफॉल वाला लास्ट पार्ट था. स्काईफॉल, स्काईफॉल जो था, दैट वाज द लास्ट जेम्स बॉन्ड सीरीज वी हैड. जैसे अभी वेब सीरीज का चलन है, सब है, वैसे मूवीज के सीरीज के चलन में सबसे लाइक सिनेमेटिक वर्ल्ड के इतिहास में, सिनेमेटिक वर्ल्ड के इतिहास में जो सबसे पॉपुलर सीरीज रही है ऑफ मूवीज, दैट इज जेम्स बॉन्ड. एक अलग ही उसका पागलपन है, जुनून है. आई वॉज रियली फॉन्ड ऑफ डैनियल क्रेग. आई एम ऑलरेडी फैन ऑफ, बिग फैन ऑफ डैनियल क्रेग. मैंने सारे के सारे जेम्स बॉन्ड के सारे सीरीज देखे. बहुत ही यूनिक कंसेप्ट होते हैं, एक्शन बियॉन्ड थॉट्स होते हैं. जो वो चीजें क्या हंसमत ना तू, तेरा हंसने के मेरे को अलग ही लगता है भाई साहब. इसके इरादे नेक नहीं लगते मेरे को कभी. हर जगह बहेगा, खाली गलत इरादे ही सोचो. एक्शन अच्छा है पिक्चर में, एक्शन. मैं हाँ, क्या सोचा तू बता? हंसना जरूरी है क्या? सही,
हंसमंदा यार, तू क्यों हंस रहा है यार? मैं बोल रहा हूँ मूवी में एक्शन सीन है, हंस रहा है। देखो गजू तू क्या हंसा ला, बुक्की से मारते हो क्यों? पतंगे ओ, अरे प्लीज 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 प्लीज, डैनियल क्रेग जेम्स बॉन्ड, बॉन्ड नाम सुने के लेके आई एम बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड बहुत खास है। तो जेम्स बॉन्ड की सीरीज एक्शन सस्पेंस थ्रिलर, मैं बोल रहा है यार एक्शन, अच्छा एक्शन सस्पेंस एक्शन सस्पेंस थ्रिलर सभी चीज का परफेक्ट कॉम्बिनेशन जेम्स बॉन्ड की सारी सीरीज है। नो उधर से इशारे मत करो गंदे गंदे, बहुत ही बच्चे बिगड़ गए। आई थिंक आई शुड रियली चेंज द नेम। क्या बात कर रहा है, ऐसे मजा मत करो यार, शर्म आ रही है, ऐसा मत करो यार। और आपस मत बोल देना बूढ़ा जेम्स बॉन्ड। वैसे जेम्स बॉन्ड थोड़ा बूढ़ा ही होता है, थोड़ा बूढ़ा, एकदम जान जवान नहीं लेते जेम्स बॉन्ड, अगर बनना है तो बूढ़ा ही चाहिए। प्लीज डना डना, नेक्स्ट कंसेप्ट है बॉन्ड, प्लीज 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 प्लीज। साक्षी अपन मैं तेरे को एक आइडिया देता, सुन सुन ना, नहीं नहीं तू मेरी आइडिया सुन, तू मेरे इमेजिनेशन सोच आज, सुन ही ले तू, तेरे को इतना बालों का क्रेज है लोगों का, तू मेरी बात सुन आज। अपन क्या करेंगे गिरी, सुन वो नीचे मुंडे में जाने का, मुंडे में सुतले मिलते थे ऐसे सुतली ऐसे ऐसे, वो क्या करेंगे वो वायर लटक रहा ना वहां ऐसे ऊपर से ऐसे सुतले लटकाएंगे ऐसे, फिर खेलते रहे उसके साथ दिन भर सुतलियों के साथ। प्लीज यस, वी आर डिस्कसिंग द नेक्स्ट कंसेप्ट दैट इज बॉन्ड, द जेम्स बॉन्ड, माय नेम इज बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड। तो भाई बॉन्ड के बारे में समझो, इट इज नो न्यू कंसेप्ट देन डिपॉजिट्स और डिबेंचर्स। जैसे मैंने कहा आपको, प्लीज जैसे मैंने आपको कहा था, डिबेंचर के ट्रांजैक्शन में कंपनी जो है क्या इशू करता है, डिबेंचर्स। कंपनी क्या इशू करता है, डिबेंचर्स। जो लेंडर यानी डिपॉजिट होल्डर होता है वो पैसे क्या करता है, लेंड करता है, और इसके बदले में से क्या मिलता है, डिबेंचर सर्टिफिकेट। क्या मिलता है इसमें, डिबेंचर सर्टिफिकेट। डिबेंचर सर्टिफिकेट इज एन एक्नॉलेजमेंट ऑफ द डेट ओन बाय द कंपनी टू द डिबेंचर होल्डर हुज नेम इज मेंशन्ड इन द डिबेंचर सर्टिफिकेट। साहिल इधर ध्यान दे, बस हो गया बड़बड़ तिवारी। डिबेंचर सर्टिफिकेट, हमारे इंडिया में ये वर्ड डिबेंचर है, टू बी वेरी ऑनेस्ट इंडिया के बाहर पॉपुलरली डिबेंचर ये शब्द है ही नहीं, एक ही शब्द है कॉमन, वो है बॉन्ड। कागज को इश्यू कर कोई कमर्शियल पेपर बनाकर जब कंपनी पैसे रेस करती है तो उसे नॉर्मली बॉन्ड के बतौर जाना जाता है। समझने की कोशिश करें, दिस इज वन ऑफ द मेजर लॉन्ग टर्म सोर्स ऑफ बोरोड कैपिटल। दिस वन ऑफ द मेजर लॉन्ग टर्म सोर्स ऑफ बोरोड कैपिटल इसलिए क्योंकि 5 साल 10 साल 15 साल 20 साल 25 साल ऐसे टेन्योर के लिए बॉन्ड कंपनीज इशू करती है, राइट? लेट्स से, अच्छा कितने लोगों ने वो अपना वो 100 रुपए का 50 रुपए का सादा वाला बॉन्ड देखा है, देखा है कि नहीं देखा है, बॉन्ड देखा है ना? एक मेरे पास भी है 19 कोटि का बॉन्ड, साइन करके किसको चाहिए बोलो, ब्लैंक साइन करके दे दूंगा। एक क्या, हाँ 19 कोटि कबूल है, साइन करके भी दे दिया बगैर कुछ लिखे करे, चल तू भी क्या याद रखेगा, ट्रस्ट बहुत बड़ी चीज है। हाँ तो मुद्दे पे आओ प्लीज, सभी लोगों ने बॉन्ड देखा है ना, एटलीस्ट 100 रुपए का तो बॉन्ड देखा ही होगा। प्लीज प्लीज हो गया, अब हम 100 रुपी के बॉन्ड के बारे में बात करेंगे, विल बी टॉकिंग अबाउट अ 100 रुपी बॉन्ड। स्टैम्प पेपर सेलर जो होता है और ये बायर है, बायर क्या करता है,
110 रुपए देता है, 10 रुपए का कमीशन लिया जाता है बॉन्ड पेपर के ऊपर, और इसके बदले में इसको क्या मिलता है, 100 रुपीज का बॉन्ड पेपर। तो ये 110 रुपए दे रहे हैं, बदले में इसको क्या कागज मिल रहा है जो हम बॉन्ड कहते हैं। कुछ उसी हिसाब से है कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में। जैसे हमने कहा कि कंपनी जो डिबेंचर एक्सेप्ट करती है वो भी एक बॉन्ड ही है, जो डिबेंचर के बदले जो पैसा एक्सेप्ट किया जाता है वो भी बॉन्ड है। तो सबसे पहली बात, पहली कंपनी कौन होती है, कंपनी, पहला पार्टी कौन है, अच्छा पहली कंपनी कंपनी होती है क्या, ऐसे नहीं, सॉरी, पहली पार्टी कौन होती है, कंपनी, पहली पार्टी कौन है, कंपनी, दूसरा पार्टी कौन है, डिबेंचर होल्डर। डिबेंचर होल्डर क्या करता है, पैसे लेंड करता है, डिबेंचर होल्डर क्या करता है, पैसे लेंड करता है। कंपनी क्या करती है इसके बदले में, डिबेंचर इशू करती है, डिबेंचर्स इशू करती है, और हाउ इट इज प्रूव्ड, विद द हेल्प ऑफ डिबेंचर सर्टिफिकेट, हा या ना, विद द हेल्प ऑफ डिबेंचर सर्टिफिकेट विच विल कंटेन ऑल द डिटेल्स रिगार्डिंग दिस डिबेंचर। मैंने क्या कहा, बाहर पॉपुलरली डिबेंचर को क्या बोला जाता है, तो ऐसे केस में अगर बॉन्ड का ट्रांजेक्शन डिबेंचर का एक ही ट्रांजेक्शन है तो कंपनी क्या इशू करेंगी, बॉन्ड्स, कंपनी क्या इशू करेगी, बॉन्ड्स, बॉन्ड्स के बदले में पैसा क्या करेगा, लेंडर पैसे लेंड करेगा, ही विल नॉट बी कॉल्ड एज डिबेंचर होल्डर, ही विल बी जस्ट कॉल्ड एज ए लेंडर, जो पैसे लेंड करेगा, द लेंडर विल बी लेंडिंग द मनी इज कॉल्ड एज लेंडर, ही विल लेंड द मनी टू द कंपनी। और डिबेंचर्स के अंदर हमने क्या इशू किए थे, डिबेंचर सर्टिफिकेट, इसके अंदर हम क्या इशू करेंगे, बॉन्ड्स, और वी कैन कॉल देम एज कमर्शियल पेपर्स ऑफ द कंपनी। आर यू गेटिंग माय पॉइंट, सो लेट्स से कंपनी वॉन्ट्स टू रेज 10 लाख रुपीज फॉर द पीरियड ऑफ 10 ईयर्स विद द इश्यू ऑफ बॉन्ड्स, राइट, तो कंपनी क्या करेगी, अपने नाम पे एक बॉन्ड पेपर बनाएगी, एबीसी कंपनी लिमिटेड बॉन्ड, इसके अंदर वैल्यू ऑफ बॉन्ड होगी, वैल्यू ऑफ बॉन्ड कितने मेरी 10 लाख रुपीज, वैल्यू ऑफ बॉन्ड कितने मेरी 10 लाख रुपीज, टेन्योर कितना है मेरा 10 ईयर्स, फिर इसके अलावा नेम ऑफ द बॉन्ड होल्डर, नेम ऑफ द बॉन्ड होल्डर जो व्यक्ति बॉन्ड खरीद रहा है उसका नाम, फिर वैल्यू, फिर उसका टेन्योर, और इंपॉर्टेंट चीज ये क्या है, बोरोड कैपिटल, तो इसके ऊपर कितना आएगा इंटरेस्ट, लेट्स फॉर एग्जांपल कंसीडर इट इज आल्सो 10%, सो दिस बॉन्ड विल कंटेन ऑल द डिटेल्स रिगार्डिंग द बोरोइंग, दिस बॉन्ड पेपर विल कंटेन ऑल द डिटेल्स रिगार्डिंग द कंपनी, एंड एनी डॉक्यूमेंट इज कंसिडर्ड एज ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट ऑफ द कंपनी ओनली व्हेन द कॉमन सील इज स्टैम्प्ड ऑन टू दैट पर्ट पेपर। अब ये सारा नाम वीम सब आ गया, नीचे कंपनी का कॉमन सील आ गया, सेक्रेटरी का साइन आ गया, दो डायरेक्टर का साइन आ गया, तो क्या ये एक ऑथेंटिकेट डॉक्यूमेंट बन गया, क्या ये कंपनी का एक कमर्शियल पेपर बन गया जिसे हम एक्सचेंज कर सकते हैं, यस। तो फिर यही 10 लाख रुपए का बॉन्ड लेकर, यही 10 लाख रुपए का बॉन्ड पेपर लेकर एबीसी कंपनी लिमिटेड इश्नू के पास जाती है, इश्नू को ये बॉन्ड पेपर देती है, और बदले में इश्नू 10 लाख रुपए लेंड करता है, कितने साल के लिए, 10 साल के लिए, कितने ब्याज के ऊपर, 10% के ब्याज के ऊपर, और 10 साल के मैच्योरिटी के बाद ये बॉन्ड पेपर विष्णु देकर अपने 10 लाख रुपए वापस ले लेगा। सो व्हाट इज द बॉन्ड, बॉन्ड इज अ डिनोशन, और लाइक व्हाट प्रूव्स द इंडेटनेस ऑफ कंपनी टुवर्ड्स विष्णु ऑफ ₹10 लाख, बॉन्ड पेपर। डिबेंचर में क्या प्रूव करता है इंडेटनेस ऑफ कंपनी टुवर्ड्स द डिबेंचर होल्डर, डिबेंचर सर्टिफिकेट। इन द सेम मैनर indebtedness of the company towards the bondholder is proved with the help of bond paper which will contain all the details. Are you getting my point? Deposit कैसे है, medium term और short term source of finance है, लेकिन bond long term source of finance है। तो अगर मुझे plant and machinery खरीदनी है 10 साल के लिए, तो 10 साल का bond issue करके क्या मैं ये पैसे का इस्तेमाल financing decision करने के बाद investment decision में fixed asset के purchase के लिए कर सकता हूँ क्या, हाँ या ना, हाँ या ना, तो जोड़ी लग जाएगी क्या, जोड़ी लग जाएगी, मैचिंग हो जाएगी भाई, दोनों अगर सेम है तो जोड़ी लग जाएगी, मैचिंग हो जाएगी, हो जाएगी, जोड़ी लग जाएगी, मैचिंग हो जाएगी, हाँ या ना, क्योंकि 10 साल के लिए है, 10 साल के लिए, दोनों 10-10 साल के है, तो ये कॉमन कॉमन हो जाता है। तो दिस इज हाउ बाय इशूइंग द बॉन्ड कंपनी कैन रेज मनी। आर यू ओके एंड फाइन, आर यू ओके एंड फाइन। बॉन्ड इज अ डेट सिक्योरिटी, इट इज अ फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट टू रीपे द बोरोड मनी विथ इंटरेस्ट, इट्स अ कमर्शियल पेपर वेयर मनी इज बोरोड
to repay with the interest. Bond is also a form of loan, hence it is also one of the type of borrowed capital. The holder of the bond is the lender of the institution. Holder of the debenture certificate is called as debenture holder. Holder of the deposits is called as depositor. But the holder of the bond is called as lender to the institution. He is the creditor of the company. Whether it be depositor, whether it be debenture holder, whether it be lender in case of bonds. इन सभी केस में कॉमन क्या है, ये सभी कंपनी के क्रेडिटर है जिन्हें पैसा कंपनी को देना है, राइट. ही गेट्स अ फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट. व्हाट डस रिटर्न ही गेट फॉर द बॉन्ड्स और द मनी ही लेंड्स ऑन बॉन्ड इज नथिंग बट द इंटरेस्ट. ऑल द बॉन्ड्स हैव अ मैच्योरिटी डेट एंड इज पेड इन कैश एट अ सर्टन डेट इन फ्यूचर. सभी बॉन्ड जो है आर रिपेएबल इन कैश ऑन अ सर्टन फ्यूचर डेट. हमारे वाला बॉन्ड कब पे होगा, 10 साल के बाद. According to Webster Dictionary, a bond is an interest briefing certificate issued by the government or business firm promising to pay the holder a specific sum of money at a specified date. When the company is issuing a bond to Vishnu, the company is promising to pay rupees 10 lakh after a period of 10 years along with the interest to Vishnu. Yes or no? Right? Thus, a company borrows money and issues bonds as an evidence of debt. As an evidence of debt. Interest is payable on bonds at fixed interval or on maturity of the bonds. It will depend upon the conditions of the bond. अगर bond में दिया है interest is paid annually, तो हर साल 1 lakh रुपए का ब्याज इसको दे दिया जाएगा. अगर वहां दिया है the interest for the 10 years is to be accumulated and paid at the maturity period, तो maturity पे 10 lakh रुपए का मुद्दल, 10 साल का 1 lakh रुपए के साथ 10 lakh का ब्याज, 20 lakh रुपए maturity पे एक साथ दिए जाएंगे. That will depend on the terms and conditions as mentioned in the bond. Are we okay and fine? Now what are the features? First point, nature of finance. What kind of finance it is? It's a long-term source of finance. 5 साल से लेके 25 साल तक के बॉन्ड हम इश्यू कर सकते हैं. It is a debt finance, but obviously it's a borrowed capital. It provides long-term finance. The bonds can be issued for a longer period, that is period of 5 years, 10 years, 25 years and also 50 years. Government 50-50 साल के भी बॉन्ड इश्यू करती है. Government also issues bonds for 50 years. Now, what is the status of the bondholder? He is the creditor of the company. What is the status of the bondholder? He is the creditor of the company. The bondholders are the creditors. Since they are the creditors and non-owners, they are not entitled to participate in the general meeting. Whether it be debenture holder, depositor or the bondholder. They are all part and parcel of the borrowed capital. They all are part and parcel of my borrowed capital. Do you really think they will be allowed to participate in the general meeting? No. Because they have repayment of capital guarantee and they also get interest on same, whether if the company is earning profit or not. They have no voting right and hence no participation in the management, whether it be any form of borrowed capital, any form of borrowed capital and also the preference capital have no right to participate in the company decision making or management. Return on bonds. Fixed rate of interest is what we receive as a return on the bonds or the money lended on bonds by the lender to the company. The bondholder gets a fixed rate of interest. It is payable at regular interval or on the maturity. It will depend on the terms. Har saal ke baad ya pure 10 saal ke baad wo bonds ke terms and condition ke mutabik hoga. Repayments of the bond, jitna tenure ke liye uske andar diya hai utna tenure ke baad repayment hoga. Agar 10 saal ka bond hai to company ko Vishnu ko paise kitne saal ke baad dene padenge? 10 saal ke baad. Bonds have specific maturity date on when the principal amount is repaid. Are we clear with bonds? अभी क्लियर विद बॉन्ड्स. कल वाली हेडिंग जो है थोड़ी हटके है लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है. कल का पूरा डिस्कशन एडीआर जीडीआर के डिस्कशन में जाएगा. डोंट मिस आउट. थोड़ा कंसेप्ट अलग है. थैंक यू सो मच.